अगर आप इस मशीन में अंडा डालकर इसको कुछ इस प्रकार घुमाते हो तो वो अंडा कुछ ही देर में उबल जाएगा। लेकिन इस आदमी को वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता, तो ये भी सेम उसी मशीन को ऑर्डर कर देता है और कुछ दिन बाद मशीन इसके घर आ जाती है। तो ये इसकी अच्छे से अनबॉक्सिंग कर लेता है और इसके अंदर एक अंडा डाल लेता है और फिर इसको कुछ इस प्रकार घुमाने लग जाता है। लेकिन क्या इसके अंदर वाला अंडा उबलेगा या फिर नहीं? लेकिन वो देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीज रखी जाए, एक तरफ आपके प्यारे से घर का पानी और दूसरी तरफ दुकान का बोतल वाला पानी, तो आप किसको पसंद करोगे? मेरी तरह अपने घर के पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। आप इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके रीमिक्स पे क्लिक करके यूज दिस साउंड पे क्लिक करेंगे तो ऐसा मैजिक होगा।